ये जो गंदी सी चीज अभी मुंह में गई, चीनी लोग इसके बहुत दीवाने हैं, क्योंकि इसका टेस्ट इतना जबरदस्त है कि आप खाओगे तो उंगली चाटते रह जाओगे। दरअसल यह है कैट शिट मेलन, एक ऐसा फल जो पेड़ पर उगता है और दिखने में बिल्ली की चिच्ची की तरह लगता है, लेकिन फिर भी चीनी इसे खाते हैं, क्योंकि इसे छीलने पर अंदर से जो फल निकलता है उसमें प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स भरे होते हैं। हालांकि खाते वक्त ये आपको सॉफ्ट, जूसी, मीठा और चिपचिपा सा लगेगा, लेकिन खा के मजा बहुत आएगा। तो बताओ, खाओगे ये शिटी मेलन?